प्रिय मित्रों नमस्कार। आज का टॉपिक बहुत ही यूनिक है। आज एक ऐसी होम्योपैथिक मेडिसिन के बारे में बताने जा रहे हैं। एसिडिटी आदि की समस्या है उसमें भी पूरी तरह से कार्य करती है, और साथ में यदि आपको सर्दी जुकाम नज़ला और खांसी इस तरीके से आना कि बलगम सूख जाना और बलगम आसानी से न निकल पाना, और इस तरीके से ये सारी समस्याओं का निदान करेगी। ये होम्योपैथिक मेडिसिन बहुत ही अच्छा वर्क करती है, और इसके कॉम्प्लीमेंट मेडिसिन के रूप में कौन सी दवा किस कंडीशन में यूज इसके साथ करेंगे तो बहुत अच्छा वर्क करेगी, ये भी आज आप लोगों को बताएंगे। तो जैसा कि जो जिंजर यानी अदरक से निर्मित ये मेडिसिन है, तो इसका एमटी में आप यूज करेंगे। ये यानी जिंजर क्यू मदर टिंचर में इसका यूज करेंगे, और इससे बहुत अच्छा यूनिक वर्क आपको मिलेगा। तो ये कब और किस कंडीशन में किस प्रकार के सिम्टम्स क्रिएट होने पर ये मेडिसिन लेंगे, और इसके साथ में और हेल्पिंग मेडिसिन के रूप में एक कम्प्लीमेंट मेडिसिन के रूप में आप यूज करेंगे तो थारोली अचीवमेंट मिल जाएगा। ये निश्चित है, ये मेरा एक्सपीरियंस है जो आप तक शेयर करते हैं। तो चलिए, यदि आपको खांसी बहुत दिनों से आती है, सर्दी जुकाम नज़ला खांसी, और खांसी बंद होने का नाम नहीं लेती है, और सांस भी फूलने लगता है, और बलगम बिल्कुल नहीं निकल रहा है, तो ऐसे सिम्टम्स क्रिएट होने पर ये बहुत ही बेटर मेडिसिन है जिंजर क्यू। लेकिन इसके साथ में एज ये हेल्पिंग मेडिसिन कम्प्लीमेंट मेडिसिन के रूप में आपको इसके साथ जस्टिसिया आधा टोडा क्यू, जस्टिसिया आधा टोडा क्यू 10 बूंद जिंजर क्यू और 10 बूंद जस्टिसिया आधा टोडा क्यू आधे कप गुनगुने पानी के साथ दिन में 3 बार यूज करेंगे, और आपको बहुत अच्छा वर्क करके डाइजेस्टिव सिस्टम को एक आमाशय डोज में इसका यूज करते हैं। कॉन्स्टिपेशन, एसिडिटी, गैस ट्रबल पुरानी है तो आपको क्या करना होगा, इस जिंजर मदर टिंचर के साथ आपको एंड्रोग्राफिस क्यू अवश्य इसके साथ 10 बूंद ऐड कर लेना होगा गुनगुने पानी में दिन में 3 बार। यदि आप इसका यूज करते हैं बहुत ही यूनिक वर्क करके दिखाएगी। ये कुल मिलाकर के एक्सपीरियंस के तहत है। ये जो मेडिसिन बता रहे हैं ये फुल ऑफ मैच्योरिटी के साथ है। यदि आपको कोई इस तरीके से समझ नहीं आती है बात, और आप सिम्टम्स क्लियर नहीं कर पाते हैं, तो आप अपने किसी होम्योपैथी के नज़दीकी डॉक्टर से सलाह करके और इन दवाइयों का यूज करें। तो इसी के साथ हम अपील करना चाहते हैं, यदि हमारे द्वारा प्रेषित किए गए वीडियोज को पूरी तरह से देखना चाहते हैं तो आप प्लीज़ हमारे चैनल होम्यो एंड हर्ब फॉर वेलफेयर को अवश्य सब्सक्राइब कर दें, और आपसे अपील करना चाहते हैं कि मेरा एपिसोड ये फुल मैनर पर देखा करें, और आप इसको अन्यथा ना लें कि आप एक के बजाय कई दवाइयाँ बता देते हैं। ऐसा ये बिल्कुल फैक्ट है कि जिस तरीके से आपको कोई असाध्य बीमारी है और ठीक होने का नाम नहीं लेती है, तो कहने का मतलब यह है कोई भी मेडिसिन, सिंगल मेडिसिन उतना काम नहीं कर पाती है जितना काम अदर कोई हेल्पिंग मेडिसिन के साथ करती है। तो इसीलिए हम आप लोगों को कुछ अच्छी मेडिसिन के बारे में बताते हैं, और वीडियो मेरा ये बहुत ही होता है और ये इंफॉर्मेटिव होता है। तो कहने का मतलब आप इसका शेयरिंग भी करें जिससे ह्यूमन वेलफेयर का वर्क हो सके, ये मेरा मिशन है। तो इसको लाइक भी कर दिया करें। तो इसी के साथ हम अपनी वाणी को विराम देना चाहते हैं। जय हिंद, जय भारत।